ઇન્ટરેસ્ટિંગ છે, તમે આના સોંગ સાંભળશો એ પણ બહુ જ મસ્ત છે. અને એક નવા કન્સેપ્ટ સાથે આવી રહ્યા છે અમારા ડિરેક્ટર હાર્દિકભાઈ, તો ઇટ્સ અબાઉટ કેન્સર અને બહુ જ અલગ રીતે દર્શાવવામાં આવી રહી છે આ વાર્તા, તો જરૂરથી જોજો. બહુ અચ્છા રિસ્પોન્સ મિલા હૈ, સબકો બહુ પસંદ આયા હૈ, એન્ડ ઇવન આઈ એમ એક્સાઇટેડ ટુ સી ધીસ ફિલ્મ રાઇટ નાઉ. મેં 2016 મેં હાર્દિક ભાઈ કો કહા કે રાજી રહેજે, આઈ એમ ડુઇંગ ધીસ ફિલ્મ, બીકોઝ મુજે સ્ટોરી ઇસકી બહુ પસંદ આઈ થી, કુછ અલગ થા. ઇટ્સ નોટ લાઈક ક્લીશે કોમેડી હૈ યા ફોર્સફુલ કોમેડી હૈ. ઇસમે જિન લોગો કાસ્ટ કિયા હૈ, બહુ બડે બડે અચ્છે અચ્છે એક્ટર્સ કો કાસ્ટ કિયા ગયા હૈ, સો આઈ વોઝ રિયલી એક્સાઇટેડ ટુ વર્ક વિથ દેમ ઓલ્સો, સ્પેશિયલી દિવ્યા, આનંદ ભાઈ એન્ડ એવરી વન. હા, અનફોર્ચ્યુનેટલી મેરા ઉનકે સાથ સીન નહીં થા, બટ આઈ એમ રિયલી પ્રિવિલેજ કે મુજે એક એસી ફિલ્મ મેં એક રોલ મિલા જહાં પે વો ભી હૈ. સો આઈ હેવ બીન અ ફેન ઓફ હિમ ઓફકોર્સ બિકોઝ ઓફ તારક મહેતા એન્ડ ઇઝ મેની વર્ક, સો ઇવન આઈ વોન્ટ ટુ સી હિઝ રોલ બિકોઝ આઈ હેવન સીન ઇટ યેટ. વેલ, ધ ફિલ્મ ઇઝ નોટ અબાઉટ રોમેન્સ પર્ટિક્યુલરલી, ઇટ્સ અબાઉટ કેન્સર, ઇટ્સ અબાઉટ અ જર્ની ઓફ દિવ્યાંગ, ઉનકી પૂરી જર્ની હૈ, કેસે વો ઇસમે સે બહાર આયેંગે, ક્યા મોટિવેશન મિલ રહા હૈ ઉનકો, વો ક્યા મોટિવેશન દેંગે સબકો, સો ઇટ્સ અ વેરી ગુડ સ્ટોરી ઓર એન્ડ મેં એક આપકો બહોત અચ્છા સા મેસેજ ભી મિલને વાલા હૈ. આઈ એમ જસ્ટ દેટ લવ પાર્ટ જો દિવ્યાંકા હૈ, બટ વો કેરેક્ટર ભી બહોત અલગ હૈ, બહોત ક્યુટ કેરેક્ટર હૈ, ક્યુંકિ મેને જબ પહેલી બાર સુના થા આઈ વોઝ રેડી કે આ એસા મેને નહીં કિયા, સો આઈ રીડ. એમાં કેન્સરની વાત છે, એકચ્યુઅલી તો ગવર્મેન્ટે એને ટેક્સ ફ્રી કરવી જોઈએ. અને સ્ટોરી બહુ જ સરસ છે, મારો દાદીનો રોલ છે એમાં. એક્ટરમાં તો મેં ત્રણને ઓળખું છું. હિરોઈન બહુ સ્માર્ટ છે, બહુ સરસ કામ કરે છે, એને પણ બહુ સરસ કામ કર્યું છે. કારણ કે મેં તો પ્રોમો જોયા છે, હું અમે રહું એ લોકો અમદાવાદમાં સુરતમાં બધું કરતા હોય, એટલે આઈ ડોન્ટ નો એનીથિંગ અબાઉટ ઓલ ધીસ. મેરે મન કે બહુ કરીબ હૈ યે કહાની હૈ જો 2016 મેં હમને ઇસકો શૂટ કિયા થા, લેકિન મુજે લગતા હૈ કે ઇસ કહાની કા ઇમ્પેક્ટ ઇતના જ્યાદા હૈ કે આજ ભી વો ઉતની હી વેલિડ હૈ. તો ટ્રેલર કા રિસ્પોન્સ દેખ કે મુજે યે વેલિડેટ હો ગયા હૈ કે યે બહોત હી એક અલગ સબ્જેક્ટ હૈ, ગુજરાતી સિનેમા કે લિયે અલગ સબ્જેક્ટ હૈ. મેરે લિયે એઝ અ કેરેક્ટર મેને એસા કેરેક્ટર કભી નહીં કિયા, તો મેં હોપ કરતા હું કે દર્શક ઇસે દેખે, ઇસે સવારે, ઇસે ઇસે પ્રતિસાદ દે, ઇસે સ્પ્રેડ કરે. જૈસે હમેશા હોતા હૈ ગુજરાતી ફિલ્મો કે સાથ કે આપણે કહીએ કે આપણી ફિલ્મ માણીને આપણે એને કહીએ કે ભાઈ આપણી ફિલ્મ છે, ચલો આપણે આપણે એનું પ્રમોશન કરીએ, કે આપણે આપણે એની પબ્લિસિટી કરીએ. મેં કેટલી પણ પબ્લિસિટી કરી છે મારા પાછળની ફિલ્મો માટે, કોઈ પણ પબ્લિસિટી ઓડિયન્સના વર્ડ ઓફ માઉથથી મોટી નથી. એટલે આમાં પણ હું એ જ માનું છું કે ઓડિયન્સનો વર્ડ ઓફ માઉથ સૌથી મહત્ત્વનો રહેશે, અને એવી આશા રાખું છું કે પિક્ચર જોયા બાદ અને પિક્ચર જોયા દરમિયાન તમે બધા જ રાજી રહેજો. અને સ્ટોરી કો દેખ કે જિસ તરહ કા રિસ્પોન્સ મિલા હૈ, જો ઇમોશનલ ભી હૈ ઓર ઇન્સ્પિરેશનલ ભી હૈ સ્ટોરી, તો ક્યા કહેના ચાહેંગે ઉસ બારે મેં કુછ કમેન્ટ્સ આયા આપકો ઓડિયન્સ સે? જી, મતલબ જબ મેં યે કેરેક્ટર કર રહા થા તો મેરે લિયે ખુદ કે લિયે એક બહોત હી એક ઇમોશનલ જર્ની થી, બિકોઝ એક કેરેક્ટર જો એક ફન લવિંગ એક સ્ટેન્ડ અપ કોમેડિયન હૈ, સબ કુછ લાઈફ મેં ઉસે પડી નહીં હૈ સક્સેસ ફેલિયર કી, ઉસે બસ મતલબ અપને મન કી કરની હૈ. ઓર અચાનક સે એક લાઈફ મેં એક એસા સ્પીડ બ્રેકર એક બમ્પ આ જાતા હૈ કે ઉસે બતાયા જાતા હૈ કે કેન્સર હૈ, ઓર ફિર ઉસકી જો જર્ની હોતી હૈ. ઓર હમને ઇસે શૂટ કરતે ટાઈમ ભી ઓલમોસ્ટ લિનિયર શૂટ કિયા થા, તાકિ વો પ્રોસેસ સે મેં ગુઝર સકું જો હમ ગુઝરે થે. કાફી ડોક્ટરો સે મેરી બાતચીત હુઈ થી, કાફી હોસ્પિટલ્સ મેં મેં ગયા થા રિસર્ચ કે લિયે, પેશન્ટ્સ સે બાત કિયા થા. તો યે દૌરાન જો જો યે ફેઝ હોતા હૈ કે આપ મોત કે બહોત કરીબ હોતે હો, લેકિન આપકે અંદર એક હોપ હૈ જીને કી, યે જો ફેઝ હૈ યે મતલબ કોઈ જો ગુઝરા હૈ ઉસસે હી મેં અનુભવ કર સકતા હું. ઓર યે મેરે લિયે બહોત હી એક સ્પેશિયલ કેરેક્ટર હૈ મેં કહુંગા. યસ, થેન્ક યુ.
जी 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 बहुत चैलेंजिंग होता है प्रिपरेशन। मैंने जैसे आपको बताया कि मेन प्रिपरेशन यही है कि मैं उन पेशेंट्स से मिलूं, उन लोगों से मिलूं जो इस ऐसी बीमारियों से लड़े हैं और उसमें से बाहर आए हैं, और ऐसे बाहर नहीं आए कि मतलब रोते मुंह से दवाइयां लेके डॉक्टर के भरोसे बाहर आए हैं, अपने विल पावर के दम पर बाहर आए हैं। ऐसे लोगों से मैं मिला तो उनकी स्टोरी जानकर जो मुझे उनसे जो कैरेक्टर ट्रेट्स मिले वो मैंने ट्राई किए हैं कि मैं इसमें डालूं मेरे कैरेक्टर में। और मैंने अपने आप को मतलब मैंने जब खुद फिल्म देखी तो भी मैंने अपने आप को देखा, मैंने कहा कि ये एक्सप्रेशंस, ये दुनिया, ये मैंने जो किया है वो मैंने खुद से कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था, क्योंकि मैं इतना डूब गया था कैरेक्टर में और इतना मज़ा आ रहा था मुझे करने में कि मेरे लिए एक बहुत ही स्पेशल जर्नी रही है। सर, सूरत में जो स्क्रीनिंग हुई उसको लेकर किस तरह का रिस्पांस था? जी, बहुत अच्छा रिस्पांस है। मैं अभी मैं पूछ रहा था इनसे, अनफॉर्चुनेटली मैं जा नहीं पाया, बट बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स था सूरत में ऑडियंस से। तो मैं होप करता हूँ कि ये वर्ड ऑफ माउथ जो है वो कैरी फॉरवर्ड हो और कल से लेकर ही काफ़ी लोग के लिए बहुत यूनिक एक्सपीरियंस था। एक्चुअली पूरी इंडस्ट्री के लिए बहुत यूनिक एक्सपीरियंस है, क्योंकि अभी लोगों का बहुत क्लियर है कि वो थिएटर में जाएंगे तो वो लार्जर देन लाइफ एक्शन फिल्में देखने जाएंगे, और उन्हें जो इंटीमेट फिल्में हैं, कॉन्टेंट फिल्म हैं, वो उन्हें OTT पे देखनी है। तो OTT पे आने के बाद हमें इतना ज़्यादा वर्ल्ड वाइड, मुझे मतलब सर्बिया से मैसेज आ रहे हैं, रशिया से, मतलब UAE से, USA से, लंदन से, जो लोग हिंदी भाषी नहीं है वैसे वैसे लोग मैसेज कर रहे हैं मुझे, और इतना ओवरवेलमिंग है हमारे लिए, पूरी टीम के लिए, कि इतनी ज़्यादा यू नो उसको व्यूअरशिप और इतनी ज़्यादा अप्रिसिएशन मिली है OTT पे। तो डेफिनेटली मैं जयेश भाई जोधार के बाद मेरे खुद से, अपने आप से मैं एक्सपेक्टेशन बढ़ गई हैं मेरी। और ये हमने जो जबकि 2016 में हमने शूट किया था जानकी और मैंने, बट तभी भी जब शूट कर रहे थे तो बहुत मज़ा आया था आई गेस, और हमारी पहली फिल्म एक साथ थी और आई वॉज रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्किंग विद हर, क्योंकि छेलो दिवस जब आई थी तब मैंने इनको पहली बार देखा था, एंड आई वॉज अ बिग फैन ऑफ हर एक्टिंग, एंड रिसेंटली नाड़ी दोष इज ऑल्सो डन वेरी वेरी वेल फॉर हर। सो यू नो आई होप दैट ऑल्सो कैरी फॉरवर्ड्स टू राजी रे। यार मेरा वही मानना होता है मेरे हर काम से, एक्चुअली जयेश भाई जोरदार से भी मेरी एक्सपेक्टेशन यही थी कि पिक्चर का काम क्या है, एंटरटेन करना। तो पहली बात तो है कि सब लोग मतलब हंसी खुशी घर जाने चाहिए, बिकॉज आज के माहौल में 2 साल कोविड के बाद किसी को आके डिप्रेस नहीं होना है थिएटर में। तो पहले आए, अपना एंटरटेन हुए, परिवार के साथ हंसे रोए और फिर ऐसे मन भर के वापस घर गए, पहला ऑब्जेक्टिव वो है। दूसरा ऑब्जेक्टिव ये है कि आप क्या मतलब जो एक सीड प्लांटिंग होती है एंटरटेनमेंट के साथ साथ, वो आप क्या कर रहे हो कि कहीं कॉन्वर्जेशन्स में, कहीं कोई अगर ऐसी हेल्थ इश्यूज से जूझ रहा है, जैसे जयेश भाई जोरदार में हमने पेट्रियार्की का मुद्दा लिया था, मैस्कुलिनिटी का मुद्दा लिया था, तो काफ़ी मैंने देखा कि इंटरनेट पर मुझे ऐसे ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं कि लोग अपना एनालिसिस कर रहे हैं फिल्म का, उसमें मैस्कुलिनिटी का एनालिसिस कर रहे हैं, पेट्रियार्की का एनालिसिस कर रहे हैं, कॉन्वर्जेशंस कर रहे हैं। तो यही एक फिल्म मेकर के लिए सबसे बड़ी जीत है कि आपने कुछ कॉन्वर्जेशंस पार्क कर लिए। जिंदगियां तो आप नहीं बदल सकते, बहुत बड़ी बात है, ज़िंदगी बदलने के लिए तो खुद के अंदर एक जज्बा चाहिए, बट हम एज फिल्म मेकर, एज एक्टर्स, कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्वर्जेशंस ज़रूर स्टार्ट कर सकते हैं हमारे सिनेमा के ज़रिए। जानकी जी, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? बहुत अच्छा रहा। मैंने इनकी फिल्म देखी थी BAR की विरुद्ध जयेश, सारी फिल्में देखी थी मैंने, कि आई वॉज रियली एक्साइटेड एंड नर्वस टू वर्क विथ हिम और काम करके इतना अच्छा लगा, मतलब लगा ही नहीं कि मैं बहुत बड़े स्टार के साथ काम करूँ। इज वेरी हम्बल, इज वेरी डाउन टू अर्थ एंड स्टिल ही इज आई मीन। दिव्यांग एज अ डायरेक्टर क्या कहना चाहेंगे? दिव्यांग के बारे में मैंने इतना अच्छा मैं अटेंड नहीं कर पाई प्रीमियर, बट आई वॉज लाइक रियली हैप्पी फॉर हिम। मैं उनको पर्सनली कॉल करना चाहती थी बट आई एम सॉरी आई डिडंट, बट एक्चुअली आई रियली वॉन्टेड टू, बिकॉज वहाँ तक पहुँचना ये बहुत बड़ी बात है, और ये वहाँ पे पहुँचे और इन्होंने इतनी बेहतरीन फीलिंग, बहुत मज़ेदार है। मतलब मैं अपने आप को एक टूल मानता हूँ कि कभी एक्टिंग कर ली, कभी डायरेक्शन कर लिया, कभी राइटिंग कर ली,
तो कहानियाँ हैं अंदर, अगर कहानी ऐसी मिलती है जो जिसमें लगता है कि अभिनय करना है तो अभिनय कर लेंगे, जिसमें लगता है कि लिखना है तो लिख लेंगे। बिकॉज कहानियाँ मुझे लगता है कि आज के दौर में, स्पेशली पोस्ट कोविड के दौर में, जो हमें हमारे खुद के पर्सनल प्रेशर से बाहर ले आएगा वो है कहानियाँ, वो है अच्छी कहानियाँ, इंस्पिरेशनल कहानियाँ, एंटरटेनिंग कहानियाँ। तो कहानीकार के ज़रिए मेरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो मैं किसी भी जरिए पूरी करूँगा, एज एन एक्टर ऑल्सो, एज ए डायरेक्टर ऑल्सो, एज ए राइटर ऑल्सो। सो इट्स ऑल द सेम फॉर मी, मुझे सब करने में मज़ा आता है। मैंने जब सीन शूट किया था उनके साथ तो मुझे याद है कि हमने एक हॉस्पिटल में शूट किया था और काका वो एक ही सीन के लिए आए थे और पूरा मोहल्ला भर गया था उनके लिए, हॉस्पिटल सारा भर गया था, इतना प्यार। और वो इतना प्यार आते आते भी वो लोगों को इतना प्यार देते देते आए जब वो सेट पे आए तब, तो वो बतौर एक्टर ही नहीं बतौर इंसान इंस्पिरेशनल थे। मेरी मुलाकात एक ही बार हुई लेकिन वो मुलाकात छप गई है मेरे दिमाग में, क्योंकि एक तो उनका रोल ऐसा था कि मेरा एक टर्निंग पॉइंट है फिल्म में, उसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल हैं, तो वो रोल बहुत अहम था। और जिस तरीके से उन्होंने निभाया, मतलब एक मोनोलॉग था बहुत बड़ा, वो आए उन्होंने एक बार अपनी लाइनें देखी और बिना कुछ, मतलब हम लेते हैं बहुत टाइम मगअप करने के लिए, वो कुछ नहीं, उन्होंने एक बार देखी और उन्होंने सारी बोल डाली और दिल से बोल डाली। और ट्रूली जब हम एक्टिंग करते हैं तब हम वो मोमेंट ऑफ ट्रूथ ढूंढते हैं, तो मैं कई बार वो ऐसे ढूंढता हूँ कि मुझे पता नहीं है कि मेरे लिए वो मोमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब कैमरा गायब हो जाता है, जब मुझे लगता नहीं है कि मैं एक्टिंग कर रहा हूँ। तो नट्टू काका के साथ मुझे वो एक्सपीरियंस हुआ कि वो जब मुझे कुछ कह रहे थे फिल्म के अंदर तो मुझे याद नहीं है कि मेरे आसपास क्या था, मैं सिर्फ उनकी बात सुन रहा था और वो जिस मन से उन्होंने बात कही थी मुझे वो आज भी मेरे साथ रही है। और वो केवल फिल्म में ही एप्लीकेबल नहीं है, मेरे लिए वो लाइफ में एप्लीकेबल है कि अगर मैं उनका 2% भी वो बात जो उन्होंने कही है वो ले सकूँ मेरी ज़िंदगी में तो मैं अपने आप को खुश नहीं समझूंगा और मैं उनकी ही ब्लेसिंग समझूंगा कि आज ये फिल्म रिलीज़ हो रही है 4 साल बाद। आई थिंक नट्टू काका कहीं ऊपर हेवन से हमें ब्लेस कर रहे हैं और मैं उन्हें आज यहाँ पे, अगर वो कहीं हैं तो आई वॉन्ट टू कॉल हिम हियर कि नट्टू काका आप प्लीज़ इन स्पिरिट आकर हमारे साथ फिल्म देखिए। और यू नो उनका बहुत स्पेशल रोल, भाषा है गुजराती, मारी मातृभाषा है ने मारी मातृभाषा में हूँ एक्टिंग करते रहीश, अने डिरेक्शन राइटिंग जो हो पर मारे वधारे एक्टिंग थी, मारू जो अभिनय की कला है ये मारे वधारे गुजराती फिल्म्स में एनो यू नो प्रदर्शन करवो है। मार आई फील के हूँ थिएटर थी आयो छू तो मैं घना बदा कैरेक्टर्स कराया है थिएटर स्टेज पर, मने लगे कि अभिनय फिल्म अभिनय क्षेत्र में हजी मैं मारी रेंज बताई नहीं, आई टू राजी रे इज वन स्टेप फॉरवर्ड, पर मने लगे कि बहुत है मार अंदर जो एक्सप्लोर करवा जेवु है, मारी मातृभाषा में एक्सप्लोर करवु है, एट्ले डेफिनेटली गुजराती फिल्म आवशे तो हूँ जरूर करीश अने करतो रहीश। आर्ट की कोई लैंग्वेज नहीं होती भाई, आर्टिस्ट की और लैंग्वेज इज नो बैरियर फॉर ए परफॉर्मर। वो जो सबसे बड़ा कॉमेडियन कौन था, वो जो सिर्फ चार्ली चैपलिन, उसकी कोई लैंग्वेज ही नहीं थी, बस शिल्पी पर लव्ड हिम। लैंग्वेज इज नो बैरियर, नेवर नेवर। अब मैं तो साउथ इंडियन फिल्म भी देखता हूँ, आई कैन अंडरस्टैंड, क्योंकि एक्टर के पास दम है अपने आप को इमोट करने का, वो बता देता मैं क्या कहना चाहता हूँ। मैं ये फिल्म इस सब्जेक्ट के लिए देखने गया था, सुनील जी एक बहुत ही हमारे अजीज मित्र हैं और बहुत अच्छी बहुत ग्रो कर रहे हैं और ये मुझे हर जगह पकड़ लेते हैं। त्रेन जी आप आइए, मेरा नाम जितेंद्र त्रेहन है, इन्होंने बताया कि फिल्म है बहुत अच्छी, मतलब ज़िंदगी जीनी चाहिए, नेवर गिव अप। मैंने कहा अच्छा थीम है चलते हैं, कल गया देखने में तो इंटरवल कब हो गया पता नहीं चला, पिन ड्रॉप साइलेंस थी, जैसे कहीं फिल्म बोर हो ना इधर उधर लेफ्ट हैंड देखते हैं राइट हैंड देखते हैं। इस बॉय दिव्यांग क्या बात है, पूरी फिल्म उठा के ले गया,
मुझे 25 साल हो गए यहाँ पर, आप लोगों में शायद कुछ जानते हो परफॉर्मेंस करते हुए, लेकिन मैं कल उस हीरो से सीख के आया हूँ काफ़ी कुछ। उसकी इन्वॉल्वमेंट, उसका फोकस हमसे ज़्यादा है और हर डिपार्टमेंट में है। इट्स सो गुड, बहुत अच्छी फिल्म बनाई है। हार्दिक भट्ट जी ने बहुत प्यारी डायरेक्शन दी है, इतनी स्लीक है, इतनी शार्प एडिटिंग है, आपको सोचने का टाइम नहीं मिलता। लेकिन हाँ, मैंने कल इंटरवल तक फिल्म देखी थी, रात को 1 बजे की ट्रेन पकड़ी थी, सुबह शूट पे आना था, मैं भयंदर से शूट पे आया हूँ सीधा, कल वापस फिर जाना है, तो आज भी शायद ना देख पाऊँ फिल्म, लेकिन ये फिल्म मैं पूरी देखूँगा जरूर। हर एक को देखनी चाहिए कि वी शुड नेवर गिव अप, जैसे एक शेर में है इस फिल्म का पूरा सार, इंसान वो है जो हर मौसम के सितम सहता है, इंसान वो है जो हर मौसम के सितम सहता है, अरे पत्ते तो गिरते रहते हैं पर पेड़ खड़ा रहता है। एक्चुअली द टीम एंड अमेजिंग काम हो रहा है, यू नो रीजनल सिनेमा इज डूइंग रियली रियली वेल, एंड जैसे कि हम देख रहे हैं आजकल कोई साउथ फिल्म नहीं रही है, सब कुछ हमारा एक यू नो पैन इंडिया हो गया है, सो आई एम रियली एक्साइटेड एंड आई वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट द टीम एंड द मेकर्स। जी, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। इनफैक्ट मैं जयेश भाई जोरदार हॉल में नहीं देख पाई थी, लेकिन मैंने ऑनलाइन देखा था, एंड यू नो इट वॉज ऑन एन अमेजिंग टॉपिक, फीमेल फीटिसाइड, कन्या भ्रूण हत्या के ऊपर जो बना उन्होंने जो टॉपिक था वो बहुत अच्छा था, और मैं चाहती हूँ कि ऐसे टॉपिक्स के ऊपर और फिल्में बने, और एक इतना बड़ा प्रोडक्शन हाउस यू नो यशराज जैसा एक बड़ा बैनर उसको बैकअप कर रहा है, और मैं देखना चाहूँगी, मैंने उनको भी एक्ट करते हुए नहीं देखा, आई वुड लव टू वॉच एम एक्ट। અને બહુ મજા પડે છે આજકાલ, બહુ બધા પ્રેમિયર્સ એન્ડ એવરીથિંગ આઈ એમ અટેન્ડિંગ, અને દિવ્યાંગ સાથે તો મેં ફિલ્મ કરી હતી ચાસણી, એટલે આઈ હેવ અ સોફ્ટ કોર્નર ફોર દિવ્યાંગ, એટલે આઈ એમ શ્યોર આઈ એમ વેરી એક્સાઇટેડ કે આપણું ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રી એટલી સારી સારી ફિલ્મો બનાવે છે કે જે દિવ્યાંગ એક્ટર પણ છે અને ડિરેક્ટ પણ કરે છે, તો આઈ એમ સો એક્સાઇટેડ, વેરી એક્સાઇટેડ। मैंने वही बोला कि दिव्यांग के साथ तो मैंने खुद फिल्म किया है चासणी, मेरा जो लास्ट फिल्म था वो दिव्यांग के साथ ही था, तो एज एन एक्टर ही सुपर्ब, एंड जयेश भाई जोरदार तो देखी है मैंने, सो दैट्स एब्सोल्युटली अ जोरदार फिल्म, बहुत मज़ा आया, एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू वॉच दिस फिल्म। गुजराती में कारण गुजराती फिल्म है तो अमारी ऑडियंस सुधी बात पहुँचे एवं ट्राई करीश। यस, नहीं जीवी लीधी है, और हूँ पण ऑडियंस ने एज कहीश कि तमे ऑब्वियसली आ फिल्म ने जीवशो, जोशो नहीं। अने केवो एक्सपीरियंस हतो देवांग साथे, जानकी साथे, देवांग तो पोते एक डायरेक्टर छे, सु सेट ऊपर केवो रीतना एक्टर ने जे बिहेव करतो तो के डायरेक्टर। फर्स्ट ऑफ ऑल तो जारे मैं आ फिल्म नक्की करी के आ फिल्म बनावी रह्यो छु, तू राजी रहे, एनो थॉट्स अने प्लानिंग जे टाइपना हता, तो एनु जे कैरेक्टर छे पार्थ में दिव्यांग ठक्कर सिवाय कदाच कोई फिट ज नहोतुं, आजे पण नहीं, काले पण नहीं, अने आने कदाच फरीथी बनावानी थाय तो पण दिव्यांग ठक्कर ज एक बेस्ट ऑप्शन छे, अने एने अद्भुत काम कर्युं छे मारी फिल्म नी अंदर। दिव्यांग नी जग्या उपर हुं कदाच कोईने नहीं मूकी शकुं। यस, दिव्यांग इज बेस्ट ऑप्शन, कारण के एने जे कर्यु छे बहुत रियलिटी बेस करेलू छे, अने अमे लोकोए ज्यारे पण आ फिल्म बनावानुं नक्की कर्युं त्यारे बहुत रियल स्टोरी नी अंदर रियल पेशंटो साथे, डॉक्टरो साथे इंटरेक्ट करेलू छे, अने बहु ऑब्जर्वेशन करीने आ फिल्म बनावामां आवी छे, अने दिव्यांगे एनी उपर खूब ज मेहनत करी छे, अने हूँ एना माटे खूब खूब आभारी छुं के एने आ रोल स्वीकार कर्यो अने मारी फिल्मने न्याय आप्यो छे। ત્યાંની સ્ક્રીનિંગનો રિસ્પોન્સ હું કહું એની કરતાં તમે ઓડિયન્સ પાસેથી લેશો તો વધારે સારું પડશે। થેન્ક યુ સો મચ।